ये डिश प्लेट भी तो कट गई ना। प्लेट कट गई है। हाँ मेरे भाई, और ये नई प्लेट लाए हैं हम। ये मैं लाया हूँ खरीद के। यही है भाई ये? नहीं नहीं, सेम ही है ना ये मेरी वाली है नई। भाई ये पुरानी सी क्यों लग रही है? ये चेंज होगा पूरा हिसाब। ये केदारनाथ जाने की प्लानिंग हो रही है पूरी। लद्दाख जाएगी भाई की गाड़ी ठीक है। यही मैकेनिक है देखो। नहीं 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 यार, शक्ल थोड़ी दिखाऊंगा हम भाई की। कर भाई कर, तू कर। अरे दिखाओगे जब तो वायरल होगा यार। तू कह रहा तो मैं दिखा दूंगा भाई। हाँ दिखाओ। ये रहा है हमारा चीफ मैकेनिक। वायरल कैसे होगा? वायरल कैसे होगा यार लड़का, ये भी सही बात है। मैं देख रहे हो बातचीत, हमारे मेहनती चीफ मैकेनिक है हमारे भाई। क्या नाम है भाई? है मीर भीम। ओहो भीम भाई, आराम से थोड़ा हाथ मारियो, थोड़ा सा आराम से हाथ मारना आप है भाई साहब, आराम से हाथ मारना। पता नहीं कौन कमेंट पाएंगे मारा गया। जब से डला वो जब से चाहिए ना ताकत लगा तो ताकत मुझे क्या जा जल्दी। क्या कह रहा रे? तुम ले क्या जल्दी। नौ से 10,000 रुपये चेंज होता है। 9 से 10,000 रुपये है। लगी क्या? बच गया भाई।